हेलो एवरीबॉडी, मैं हूँ डॉक्टर शायंतिका एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आपके लिए फिर से एक और होम्योपैथी मेडिसिन लेकर आई हूँ जिसका नाम है नक्स मुस्काटा। तो इसका जो कॉमन नेम है दैट इज़ नटमेग, और इसका जो फैमिली बिलोंग करता है दैट इज़ मिरिस्टिकेसी। अब चलते हैं हम इनके स्पेयर ऑफ एक्शन में, मतलब कि ये मेडिसिन कौन कौन से सिस्टम और ऑर्गन्स पे काम करता है। तो ये काम करता है आइज, माउथ, गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट, बैक पे भी रहता है, एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और रेस्पिरेटरी सिस्टम पे ये बहुत अच्छा काम करता है। अब हम इनके डिजीज सिम्टम पे चलते हैं। तो अगर पहले हम अगर आइज़ के बारे में बात करेंगे तो इनके आइज़ बहुत ज़्यादा ड्राई रहता है, ड्राइनेस ऑफ आइज़। एंड नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे माउथ के बारे में, तो माउथ में भी माउथ पे बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहता है, इवन कि उनके टंग बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहते हैं उनमें। तो इसीलिए उनको विथ ग्रेट थर्स्ट भी रहता है, पानी का प्यास। ओबियसली अगर माउथ ड्राई रहेंगे तो पानी का प्यास तो लगना ही है। एंड देन हम अगर गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक पे चलेंगे तो वहाँ ऐसा है कि अगर थोड़ा सा भी कुछ खाना थोड़ा ज़्यादा खा लिए तो तुरंत इनको गैस्ट्राइटिस के सिम्टम आ जाएंगे, एब्डोमेन डिस्टेंडेंट जैसा फील होगा, एक पेन रहेगा हमेशा। तो ऐसा सिम्टम इनमें दिखता है। एंड डायरिया के केस में भी अच्छा काम करता है नास मस्काटा। तो ये ऐसा काम करता है कि जैसे ज़्यादातर समर के टाइम में अगर डायरिया हो रहा है या फिर कोई कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पी लिए हैं तो भी डायरिया के सिम्टम्स होते हैं। तो इसमें ये नक्स मोस्काटा बहुत अच्छा काम करता है। देन हम अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम पे चलेंगे तो उसमें ऐसा रहता है कि होर्सनेस रहता है, कफ रहता है, ऐसे सिम्टम दिखने को मिलेंगे। देन बैक पे चलेंगे तो बैक एक का सिम्टम बहुत अच्छे तरीके से दिखेंगे। एंड अगर फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे चलेंगे तो प्रेगनेंसी के टाइम पे जो लाइक नोजिया हो रहा है या फिर वॉमिटिंग हो रहे हैं, वैसे सिम्टम्स हो जा रहा है, या फिर ल्यूकोरिया के केसेस में बहुत अच्छा काम करता है, मतलब कि वाइट डिस्चार्ज होना। देन गर्ल्स में भी जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल हो रहा है तो मेंस्ट्रुअल साइकिल के साथ साथ अगर उनके थ्रोट में, माउथ पे, लाइक आइज में अगर ड्राइनेस बहुत ज़्यादा उस टाइम पे रहता है तो हम नक्स मोस्काटा हम सोच सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था हमारे डिजीज सिम्टम के बारे में। तो देन हम अगर चलेंगे कि इनके फिजिकल सिम्टम्स पे, तो फिजिकल सिम्टम्स में इनको बहुत ज़्यादा ओवर सेंसिटिवनेस रहता है हर चीज़ों से, लाइक लाइट हो गया या साउंड हो गया, म्यूज़िक हो गया, या फिर टच, स्मेल, हर चीज़ों से इनका ओवर सेंसिटिवनेस एकदम से रहता है। और ये हमेशा ड्राउजीनेस, स्लीपीनेस रहते हैं, बहुत वीक फील करते हैं, हमेशा इनके अंदर एक वीकनेस वाला फील रहता है। और जिस साइड में ये लाइंग मीन्स जिस साइड ये सोएंगे तो उसी साइड में इनका पेन, एवरी टाइप ऑफ इनके जितने भी पेन के कंप्लेंट्स है वो लाइंग साइड पे ही इनको ज़्यादातर रहता है। हाँ, मोडेलिटीज के बारे में बात करेंगे तो एग्रावेशन एंड एमिलोरेशन, मतलब कि ये जो इनके जो सिम्टम्स हैं कब कब बढ़ जाते हैं और कब कब कम जाते हैं। तो एग्रावेशन जो होता है इनका ज़्यादातर जैसे कि कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, कोल्ड फूड अगर ये ले लिए हैं, या फिर वेदर चेंज हो रहा है या फिर कोल्ड वेदर है, तो इनको जो इनके जितने भी सिम्टम्स हैं ये बढ़ जाते हैं, एग्रावेशन करता है। एंड एमिलोरेशन करता है अगर थोड़े से ड्राई वार्म एक मतलब वेदर है तो इनको थोड़ा सा उस टाइम पे रिलीफ लगता है, एमिलोरेट करता है इनका कंप्लेंट्स। देन हम इनके अगर थोड़े मेंटल सिम्टम पे चलेंगे तो इनके मेमोरी लॉस, मतलब लॉस ऑफ मेमोरी, वीकनेस ऑफ मेमोरी, बहुत ज़्यादा वीक रहता है इनका मेमोरी, जल्दी से रास्ता को पहचान नहीं पाएंगे, वेल नोन रोड्स भी ये नहीं पहचान पाते, एक मोमेंट पे हंसेंगे, एक मोमेंट पे फिर रोना शुरू हो जाएगा, या फिर अगर जैसे कुछ पढ़ रहे हैं या फिर कुछ लिख रहे हैं, या फिर कुछ बात कर रहे हैं तो तुरंत इनके थॉट्स वैनिश हो जाता है, तुरंत भूल जाएंगे कोई भी चीज़, जल्दी से कोई चीज़ डिसीजंस नहीं ले पाएंगे, सोच नहीं सकते जल्दी से कोई भी चीज़ों को। तो ऐसा इनका थोड़ा मेंटल सिम्टम्स रहते हैं नक्स मोस्काटा का।
एब्सेंस ऑफ माइंड बहुत ज़्यादा रहता है इनके अंदर। तो फ्रेंड्स, ये था पूरे नक्स मुस्काटा के बारे में। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही है। हम मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो पे एक नया टॉपिक लेकर के। तब तक के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू एंड कीप लर्निंग।